गजब फैक्ट जानने के लिए तैयार हो जाइए। नंबर 5, सूअरों के शरीर का आकार ऐसा होता है जो उन्हें आसमान की ओर देखने से रोकता है, यानी सूअर आसमान की ओर नहीं देख सकते। नंबर 4, कुत्ते और बिल्लियां एकमात्र ऐसे जानवर हैं जो मनुष्य की तरह लेफ्ट या राइट हैंडेड होते हैं। नंबर 3, अगर आप छींक को ज्यादा जोर से छींकते हैं तो ये आपके लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है, क्योंकि ज्यादा जोर से छींकने पर आपकी पसली भी टूट सकती है। नंबर 2, दोस्तों आपको पता होगा कि एक इंसानी आंख में एक पलक होती है, पर शायद आपको पता न हो कि ऊंट की आंख में 3-3 पलकें होती हैं जो उसे रेगिस्तान में उड़ने वाली रेस से बचाती हैं। नंबर 1, दोस्तों आपने कभी नोटिस किया कि हम अपने सपनों को याद नहीं रख सकते, क्योंकि सोते समय आदमी के दिमाग का वह हिस्सा जो लंबी चीजें याद रखता है वो नींद के समय बंद हो जाता है।